साहब, ऑपरेटर मामूली चीज नहीं है, वो किसी की जागीर नहीं है। वो काम कर रहा है तो अपने बीवी बच्चों के लिए कर रहा है, नहीं तो वो भी बालों में तेल रमा के और बाकी लड़कों की तरह घूम सकता है। लेकिन पेट की आग सिर्फ अनाज से बुझती है, और अनाज सिर्फ पैसे से मिलता है इस देश में, और वो पैसा आप टाइम पे नहीं देते हो। कितनी दुर्भाग्य की बात है। इसलिए ऑपरेटर का पेमेंट 1 तारीख को